السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه إلى فخذيه ووضع كفيه على فخذيه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الإسلام أن تشهد لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا قال صدقت فعجبنا له ويسأله ويصدقه قال فأخبرني عن الإيمان قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وأن تؤمن بالقدر وتؤمن بالقدر خيره وشره قال صدقت فعجبنا له يسأله ويصدقه قال فأخبرني عن الإحسان قال كأنك تراه قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه كأنه يراك قال فأخبرني عن الساعة قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل قال فأخبرني عن أمارتها قال أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة الأراة الأعلى رياء الشاية تعولون في البنيان قال ثم انطلق فلبست مليا ثم قال لي يا عمر أتدري من السائل قلت الله ورسوله أعلم قال فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم رواه مسلم. محترم سامعین دینی و ملی بھائیو خواتین اسلام ہر قسم کی حمد و ثنا تعریف و توصیف مدح و کبریائی خالق دو جہاں کے لیے درود و سلام نبی آخر الزمان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہیں رب العالمین نے بشیر و نذیر بنا کر بھیجا. محترم سامعین آج کا ہمارا یہ درس ہماری یہ گفتگو ایک ایسی اہم ترین حدیث پر مشتمل ہے جسے حافظ ابن حجر رحمت اللہ علیہ نے حافظ ابن رجب حنبلی رحمت اللہ علیہ نے اسی طرح علامہ قرطبی رحمت اللہ علیہ اور دوسرے کبار محدثین نے اس حدیث کو ام السنہ کہا ہے. جس طرح قرآن مجید میں سورہ فاتحہ کو ام القرآن سے تعبیر کیا گیا اسی طرح حدیث جبریل کو ام السنہ کہا گیا. اس کی وجوہات کیا ہیں؟ اس کے اسباب کیا ہیں؟ کیونکہ اس حدیث میں جہاں سائل نے سوال کرنے والے نے نبی کریم علیہ السلام سے اسلام کی بابت سوال کیا وہیں پر ایمان کی بھی بابت سوال کیا اور ایمان کی بابت سوال کرنے کے بعد جو اسلام کے بنیادی ارکان بنیادی اصول بنیادی قواعد ہیں اس کے عملی طور سے اس کو عملی طور سے کس طرح انجام دینا چاہیے انسان کے احساسات کیا ہونے چاہیے انسان کے جذبات کیا ہونے چاہیے رب العالمین کے تعلق سے جب وہ رب العالمین کی عبادت میں لگا ہو تو اس کی توجہ کیا ہونی چاہیے. تو آگے احسان کی بھی بابت سوال کیا اور احسان یہ ایک اہم ترین نقطہ ہے عبادت کے تعلق سے ایک اہم ترین بنیاد اور اساس ہے کہ انسان جب عبادتوں میں مشغول ہو انسان جب رب العالمین کی رضا میں مشغول ہو تو اس وقت اس کے پیش نظر کیا رہنا چاہیے. اسی طرح اس حدیث کے اندر دنیا کی بے رغبتی بتلاتے ہوئے قیامت کی بابت بھی سوال کیا گیا اور جب نبی کریم علیہ السلام نے قیامت کی بابت
साहिल और मसूल के इल्म को बराबर करार दिया, तो वहीं पर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने यह भी बतलाया कि क्यामत की कुछ निशानियां हैं, कुछ आसार हैं, कुछ कराइन हैं। जब वो कराइन तुम्हें नजर आ जाए, वो आसार तुम्हें नजर आ जाए, तो समझ लीजिए क्यामत करीम है। तो मोहतरम सामीन, ये हदीस जिसके रावी मशहूर सहाबी खलीफे सानी उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु है। आप जानते होंगे कि उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु की अहमियत फजीलत, इस्लाम में उनका क्या मकाम और मर्तबा है, इस्लाम में उनके मकाम और मर्तबे की तायीन करनी हो तो नबी करीम अलैहिस्सलाम की वो हदीस देखिए जिसमें नबी करीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ फरमाई कि ऐ अल्लाह इस्लाम को तकवीत पहुंचा, इस्लाम को तकवीत पहुंचा उमर बिन खत्ताब के इस्लाम के जरिए। उमर बिन खत्ताब की अजमत का अंदाजा लगाना हो तो देखिए कि नबी करीम अलैहिस्सलाम बयान फरमा रहे हैं कि हर मिल्लत के अंदर कुछ ऐसे लोग पैदा होते थे जो मुहद्दिस होते थे, और मेरी उम्मत के अंदर उमर बिन खत्ताब हैं। उमर बिन खत्ताब ऐसे इंसान हैं जो जुबान से कहते हैं, रब्बुल आलमीन उनकी मुआफिकत में कुरानी आयतें नाज़िल फरमा देता है, चाहे पर्दे चाहे हिजाब का मामला हो और दूसरे बहुत सारे उमूर हैं जो नबी करीम अलैहिस्सलाम को उमर बिन खत्ताब ने कहा कि इस तरह करना चाहिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनकी मुआफ़क़त में कुरान की आयतें नाज़िल फरमाई। उमर बिन खत्ताब वो सहाबी हैं जिनकी बाबत नबी करीम अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाया कि शैतान अपना रास्ता तर्क कर देता है जिस रास्ते से उमर बिन खत्ताब का गुजर होता है। यही उमर बिन खत्ताब है जिससे कैसर व किसरा जैसी अजीमुशान सल्तनतें बादशाहतें खौफ खाती थी सिर्फ उनका नाम सुनकर। जब उनकी सादगी की मिसाल ली जाती है, उनके अदल इंसाफ की मिसाल ली जाती है, तो तारीख के अंदर आप सिर्फ गांधी जी का कौल देखिए कि गांधी जी ने कहा था कि अगर इस दुनिया के अंदर अदल इंसाफ का बोलबाला हो सकता है, इस दुनिया के अंदर अमन अमान कायम किया जा सकता है, तो हमें उमर खत्ताब की तरह हुकूमत कायम करनी होगी, उमर बिन खत्ताब की तरह अदल व इंसाफ कायम करना होगा। तो मोहतरम सामीन, ये हदीस के रावी उमर बिन खत्ताब है। देखिए इस हदीस के रावी उमर बिन खत्ताब है। उमर बिन खत्ताब कहते हैं कि हमारी मजलिस लगी हुई थी, इस तरह आप हर संडे को यहाँ बैठते हैं, इसी तरह सहाबे कराम का मजमा लगा रहता था, नमाजों के बाद बैठते थे और दूसरे औकात में अल्लाह के रसूल के साथ बैठे रहते थे, गुफ्तगू होती रहती थी, सवालात आते रहते थे, वफूद आते रहते थे, तरह तरह के मसाइल पेश आते रहते थे, इसी तरह एक मजलिस लगी हुई थी, सहाबे कराम बैठे हुए थे, इसी दरमियान अचानक एक इंसान आता है, एक इंसान नजर आता है जिसकी बाबत उमर बिन खत्ताब कहते हैं نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم اذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد السواد الشعر। हम बैठे हुए हैं, सहाबे इकराम की मजलिस लगी हुई है, अल्लाह के रसूल जलवा अफरोज हैं, आपकी नसीहतें जारी हैं, किसी दरमियान में एक ऐसा इंसान आता है जिसके कपड़े इंतहाई सफेद, जिसका लिबास इंतहाई उजला, इंतहाई साफ सुथरा, और बाल शदीद सवादिशा, बाल इंतहाई स्याह, ला युरा अलैहा फिर सफर, ऐसा इंसान जिसके बाल स्याह हैं, कपड़े इंतहाई सफेद हैं, ला युरा अलैहा फिर सफर, मुसाफिर नहीं लग रहा था, सफर के कोई असरात नजर नहीं आ रहे थे, वला यारिफू मिन्ना अहद, और सहाबे कराम की पूरी मजलिस के अंदर, सहाबे कराम की पूरी जमात के अंदर कोई उसे पहचान भी नहीं रहा था, गोया कि एक ऐसा इंसान जो मकामी नहीं है, मदीना का बाशिंदा नहीं है, और उस पर ऐसे असरात भी नहीं है जो गर्दो गुबार के असरात हों, क्योंकि वो जमाना जो जमाना था घोड़ों का जमाना था, ऊंटों का जमाना था, लोग दूर दराज से सफर करते थे तो थकावट के असरात नजर आते, गर्दो गुबार नजर आते, कपड़े गंद से गुबार से आलूद होते, लेकिन कोई कैफियत मौजूद नहीं थी, ला युरा अलैहि सफर वला यारिफू मिन्ना अहद, और हम सहाबे कराम की जमात में से कोई भी उसे पहचान नहीं रहा था। वो इंसान आता है और हत्ता जलसा इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फासनदा रुकबतही इला रुकबतही, नबी करीम अलैहिस्सलाम बैठे हुए हैं, हत्ता जलसा इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी करीम अलैहिस्सलाम के सामने आकर करीब आकर बैठ जाता है, फासनदा रुकबतही इला रुकबतही,
अपने दोनों घुटनों को नबी के दोनों घुटनों से मिला लेता है। वज़अ कफ़ैही अला फ़ख़िदैही और नबी से करीब होकर बैठ जाता है। वज़अ कफ़ैही अला फ़ख़िदैही और अपने दोनों हथेलियों को अपने दोनों रानों पर रख लेता है। देखिए ये साहिल, ये मुसाफिर जो एक दूर दराज मकाम से सफर करके आ रहा है, उसकी बाबत कोई जानता भी नहीं है, किसी को इल्म भी नहीं है, वो नबी करीम अलैहिस्सलाम से आकर मुत्तसिल बैठ जाता है। उसकी कैफियत क्या है, हैयत क्या है, वो इल्म का मुतलाशी है, इल्म का तालिब है, लेकिन नबी करीम अलैहिस्सलाम के पास आकर बैठ जाता है। देखिए इसके अंदर एक बहुत ही अहम तरीन नुक्ता बयान किया गया कि एक इंसान जो तलबे इल्म के लिए निकलता है, इल्म के हुसूल के लिए सफर करता है, उसकी कैफियत क्या होनी चाहिए, उसका जाहिरी लिबास क्या होना चाहिए, उसका वज़ा कता क्या होना चाहिए। हज़रत जिब्रील की इस हदीस के अंदर उसकी रहनुमाई मिलती है कि एक इंसान जब असाज़ा के सामने बैठे, असाज़ा के सामने बैठे इल्म की तलब में निकले, तो उसका लिबास क्या हो जाना चाहिए, मुहतब होना चाहिए, साफ सुथरा होना चाहिए और इंतहाई अदब के साथ, इंतहाई अदब के साथ, इंतहाई एहतराम के साथ वो बैठे, जिस तरह हज़रत जिब्रील नबी करीम अलैहिस्सलाम के सामने बैठते हैं, सवाल करते हैं हज़रत जिब्रील या मोहम्मद अखबिरनी अनिल इस्लाम, ए मोहम्मद अखबिरनी अनिल इस्लाम, इस्लाम की बाबत मुझे बतलाइए, इस्लाम क्या है, इस्लाम किन उसूलों का नाम है, किन ज़वाबित का नाम है, किन कवायद का नाम है, किन बुनियादों का नाम है, मुझे बतलाइए कि इस्लाम है किस चीज का नाम। यूं तो आप मुसलमान की तारीफ बहुत सारी चीजों में अहदीस में नबी करीम अलैहिस्सलाम ने बताई है, अल मुस्लिमो मन सलिम अल मुस्लिमून बिल लिसान ही वदी, मुसलमान वो है मन सलिम अल मुस्लिमून बिल लिसान ही वदी जिसकी जुबान और हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज हो। इस तरह और बहुत सारी हदीसों में मुसलमानों की तारीफ मिल जाएगी, मुसलमान की तारीफ मिल जाएगी कि मुसलमान किसे कहते हैं, लेकिन ये वो अदीम तरीन हदीस है, ये वो अदीम तरीन हदीस है जिस पर इस्लाम का दारोमदार है, जिस पर इस्लाम कायम है। क्या फरमाया, इस्लाम या मोहम्मद अखबिर ने इस्लाम, बताइए कि इस्लाम क्या है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया अंत शदा ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह व तुकीम अस्सलाह व तूतिय ज़का व तहज्जल बैत इन इस्तताअत इलैहि सबीला। इस्लाम किसे कहते हैं, सबसे पहली बुनियाद, सबसे पहली असास, सबसे पहला उसूल अंत शदा ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। देखिए दो चीजें इसमें पाई गई, अल्लाह रब्बुल आलमीन की वहदानियत का इकरार करना, एतराफ करना, एतराफ करने के साथ साथ अमली तौर से उसका सबूत पेश करना और रसूल करीम की रसालत पर भी ईमान लाना। दीन इस्लाम की सबसे अहम तरीन असास, सबसे अहम तरीन असास अकीदे तौहीद है। एक इंसान नमाजों की पाबंदी का एहतमाम करता है, नमाजों की पाबंदी का एहतराम करता है, सदकात भी देता है, जकात की अदायगी भी करता है, रब्बुल आलमीन ने उसे पैसों से नवाजा है, माल और दौलत उसे अता किया है, उसके शुक्र के तौर पर वो हज की अदायगी भी करता है और इस्लाम के जो दूसरे अरकान है उन सब पर अमल पैरा है, लेकिन अगर उसके अकीदे में झोल है, उसके अकीदे में फसाद है, उसके अकीदे में इनहराफ है, उसके अकीदे तौहीद में कजी है, तो उसकी तमाम इबादतें, नमाज भी कबूल नहीं, सदकात भी कबूल नहीं, रोजे भी कबूल नहीं, ज़कात भी कबूल नहीं, उसकी तमाम अच्छाइयां, तमाम हसनात, तमाम खैरखाइयां सब जाए, सब बर्बाद, सब नाकाबिले कबूल है। तौहीद की अहमियत तो यह है कि इस्लाम कायम ही तौहीद की बुनियाद पर है, हमारे और दूसरे उम्मतों के दरमियान, दूसरी मिल्लतों के दरमियान तमीज किसी की बुनियाद पर है तो अकीदे तौहीद की बुनियाद पर है। और अकीदे तौहीद किसे कहते हैं, शेखुल इस्लाम इमाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह जो मशहूर आलिमे दीन है, जिनकी तरफ लोग वहाबियत की निस्बत करते हैं, लेकिन हकीकत में अगर देखा जाए तो यही इमाम मोहतरम है जब 12वीं सदी हिजरी के अंदर
बारहवीं सदी हिजरी के अंदर, ग्यारहवीं और बारहवीं सदी हिजरी के अंदर लोग शिर्क में मुब्तला थे, कबर परस्ती में मुब्तला थे और ऐसे ऐसे अफआल, ऐसे ऐसे हरकत अंजाम देते थे कि अगर हम देख लेते हैं, और हम देखते भी हैं, हम देखते भी हैं मुख्तलिफ मजारों पर, मुख्तलिफ खानकाहों पर, मुख्तलिफ आस्थानों पर। तो जो उस दौर में, वो भी कहां पर, नजद के अंदर, हिजाज के अंदर, सऊदी अरबिया के अंदर हालात इस कदर खराब हो गए थे। और लिखने वाले लिखते हैं, कहने वाले कहते हैं, इमाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब की तालीमात को जब लोगों ने ये कहा कि इनकी तालीमात किताबों सुन्नत से हटी हुई है, तो मुहक्किकीन ने तहकीक करना चाहा, कोशिश करनी चाहिए उनकी तालीमात के अंदर खुरदबुरद करना चाहा, उनकी तालीमात को गलत अंदाज में पेश करना चाहा। तो किसी ने, लिखने वाले ने लिखा कि मैं लिख रहा था किसी और शख्सियत पर, मैं लिख रहा था सीरत सैयद अहमद शहीद, शाह इस्माइल शहीद और तहरीक शहीदें पर, लेकिन जब मैं मुताला करते गया, मैं तलाशो जस्तजू करते गया, तो हालात ऐसे पेश आए कि मजबूरन मुझे लिखना पड़ा इमाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब एक मजलूम और बदनाम मुस्लिम। ये कौन बयान फरमा रहा है? मौलाना मसूद आलम नदवी रहमतुल्लाह अलैह। उन्होंने लिखना चाहा तहरीके शहीदेन पर, लेकिन जब वो तहकीक करते गए, रिसर्च करते गए, तो आखिरकार उनकी तसनीफ तहरीके शहीदेन से पहले इमाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब पर आ गई। क्यों? क्योंकि इमाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब सिर्फ और सिर्फ किताब व सुन्नत की तालीमात की तरफ दावत दे रहे थे, लेकिन उनकी इस दावत को, उनकी इस मनहज को, उनके इस तरीके को आधा इस्लाम ने और अपनों ने इतना बहतान तराशी और इल्जाम तराशियों की जद में कर दिया कि उनकी दावत मशकूक होकर रह गई। तो मोहतरम सामीन, यही इमाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह हैं। वो कहते हैं कि तौहीद कहते हैं हुआ इफरादुल्लाह सुभानहु बिल इबादा व तर्क इबादत मा सिवा, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत का नाम तौहीद है, व तर्क इबादत मा सिवा, और अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत के अलावा दूसरों की इबादत को छोड़ देना, ये तौहीद है। ये इमाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह अलैह। इसी तरह तारीफ करने वालों ने लिखा, दूसरे और उलमाए हैं जिन्होंने तौहीद की तारीफ में लिखा कि वहदानियत उलूहियत के अंदर, रुबूबियत के अंदर, अस्मा व सिफात के अंदर सिर्फ और सिर्फ रब्बुल आलमीन को एक जानना। रुबूबियत, उलूहियत, अस्मा व सिफात, ये तीन अस्मा हैं, ये तीन इसमें है तौहीद की, जो उलमा ने कुरान मजीद के ततब्बो मुताले तहकीक के बाद निकाली हैं। तो इन तीन किस्मों के अंदर सिर्फ और सिर्फ रब्बुल आलमीन को रब जानना, रब्बुल आलमीन को वाहिद समझना। मोहतरम सामीन, तौहीद की अहमियत क्या है, तौहीद की फजीलत क्या है? तौहीद है तो उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु रावी हदीस हैं, सही मुस्लिम की रवायत है, कहते हैं मन माता, मन माता वो हुवा यालम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह दखल अल जन्ना, जिस शख्स की वफात हो गई, अगर किसी शख्स की वफात हो गई, वो हुवा यालम और उसे इस बात का पूरा इल्म है कि ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं, दखल अल जन्ना, क्या हुआ, ऐसा शख्स जन्नत में दाखिल हो गया। दूसरी रवायत, मशहूर तरीन रवायत है, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने, अबू सईद खुदरी रावी हदीस है, इब्ने माजा ने और इब्ने हिब्बान ने और दूसरे मुहद्दिसीन ने इस हदीस की तस्दीक की है और फरमाया कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने रब्बुल आलमीन से गुजारिश की, रब्बुल आलमीन से फरियाद किया, या रब्बी अल्लिमनी शैयन अज़्कुरुका वअदुउका बिह, ऐ मेरे रब अल्लिमनी शैयन, मुझे कुछ ऐसी चीजें बतला दे, कुछ ऐसी चीजें सिखला दे, अज़्कुरुका वअदुउका बिह, जिनके जरिए मैं तुझे याद करूं, जिनके जरिए मैं तुझे पुकारूं। रब्बुल आलमीन ने कहा कुल या ला इलाहा इल्लल्लाह, ऐ मूसा ला इलाहा इल्लल्लाह कहो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा या रब्बी कुल्लु इबादिका यकूलूना हादा, पूरी कायनात, पूरी दुनिया के लोग यही कलमा पढ़ते हैं, यही कलमा दोहराते हैं, मुझमें और गैरों में फर्क क्या है?
اللہ رب العالمین نے فرمایا لَوَنَّ السَّمَاوَاتِ السَّبْعَ وَآمِرُهُنَّ غَيْرِي وَالْأَرْضِينَ السَّبْعَ فِي كِفَّةٍ وَلَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ فِي كِفَّةٍ مَالَتْ بِهِنَّ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ سُن لو موسیٰ لَوَنَّ السَّمَاوَاتِ السَّبْعَ وَآمِرُهُنَّ غَيْرِي ساتوں آسمان میں بسنے والی تمام مخلوقات میرے علاوہ اللہ رب العالمین کے علاوہ ساتوں آسمان میں بسنے والی تمام مخلوقات ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے اور کلمہ لا الہ الا اللہ کو ترازو کے ایک پلڑے میں رکھ دیا جائے مالت بہن لا الہ الا اللہ تو لا الہ الا اللہ یہ بھاری پڑ جائے گا یہ ہے لا الہ الا اللہ کی اہمیت کہ اگر کوئی انسان پوری سچائی کے ساتھ پوری امانتداری کے ساتھ پوری صدق دلی کے ساتھ کلمہ لا الہ الا اللہ کا اعتراف کرتا ہے کلمہ لا الہ الا اللہ کے تقاضوں پر عمل پیرا ہوتا ہے تو رب العالمین کے نزدیک وہ شخص قابل قبول ہے کلمہ لا الہ الا اللہ کی اہمیت جاننی ہو تو آئیے عبداللہ بن عمر بن عاص کی وہ حدیث میں آپ کے سامنے رکھوں عبداللہ بن عمر بن عاص راوی حدیث ہیں کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن ایک انسان کو پکارا جائے گا قیامت کے دن ایک انسان کو پکارا جائے گا برسر محفل یصاحب رجل من امتی علی رؤوس الخلائق یوم القیامہ قیامت کے دن برسر محفل رب العالمین کا دربار لگا ہوگا رب العالمین کی مجلس سجائی گئی ہوگی ایسی کیفیت اور ایسی حالت میں ایک انسان کو ندا دی جائے گی پکارا جائے گا آواز لگائی جائے گی یصاحب رجل من امتی علی رؤوس الخلائق فَيُنشَرُ لَهُ 99 سِجِلًّا كُلُّ سِجِلٍّ مِنْهَا مَدَّ الْبَصَرُ اس کے 99 نام اعمال کے دفتروں کو پھیلا دیا جائے گا فَيُنشَرُ لَهُ 99 سِجِلًّا 99 نام اعمال کے دفتروں کو پھیلا دیا جائے گا كُلُّ سِجِلٍّ مِنْهَا مَدَّ الْبَصَرُ ان 99 دفتروں میں سے ایک ایک دفتر 99 دفتر نہیں ان 99 دفتروں میں سے ایک ایک دفتر تحت نگاہ جہاں تک آپ کی نگاہیں پہنچ سکتی ہے جہاں تک آپ کی آنکھیں کام کر سکتی ہے وہاں تک ایک دفتر پھیلا ہوا ہوگا فَيُنشَرُ لَهُ 99 سِجِلًّا كُلُّ سِجِلٍّ مِنْهَا مَدَّ الْبَصَرُ اس انسان سے کہا جائے گا أَتُنْكِرُ مِنْ هَذَا شَيْئًا أَمْ ظَلَمَكَ كَتَبَتِ الْحَافِظُونَ اے انسان ان دفتروں میں سے کسی دفتر کے تم منکر ہو ان اعمال میں سے ان حرکات میں سے جو اس دفتر میں ذکر کر دیے گئے مکتوب کر دیے گئے لکھ دیے گئے ہیں کیا ان میں سے تم کسی کے منکر ہو کسی کا انکار کرتے ہو ام ظلمک کتبت الحافظون یا میرے مقرر کردہ فرشتوں نے تم پر کچھ زیادتی کی ہے کچھ ظلم کیا ہے کچھ اپنی طرف سے بڑھا کر لکھ دیا ہے آج انسان بے پرواہ ہے اسے فکر نہیں ہے کہ انسان جو اعمال کر رہا ہے جو اچھائیاں کر رہا ہے جو برائیاں کر رہا ہے سب کے سب کتابوں میں لکھا جا رہا ہے سب کے سب مقرر کردہ فرشتے لکھ رہے ہیں اور رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا قیامت کے دن جب یہ نام اعمال انسان کے سامنے پیش کیے جائیں گے تو یہ انسان کہے گا مال حاضر کتاب لا یغادر صغیرت ولا کبیرت الا احصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا انسان کہے گا مال حاضر کتاب یہ کیسی کتاب ہے یہ کیسا نام اعمال ہے یہ کیسا صحیفہ ہے لا یغادر صغیرتم ولا کبیرتن الا احصاها چھوٹی سے چھوٹی نیکی چھوٹی سے چھوٹی برائی بڑی سے بڑی اچھائی بڑی سے بڑی برائی کوئی ایسا عمل کوئی ایسی حرکت کوئی ایسا فعل نہیں جو اس کتاب میں اس نام اعمال میں درج نہ ہو مال حاضر کتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة الا احصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا انسان اپنے تمام اعمال کو تمام افعال کو تمام حرکات کو اس کتاب میں موجود پائے گا ولا يظلم ربك احدا تمہارا رب کسی انسان پر ظلم نہیں کرتا دیکھیے اس انسان سے سوال کیا جائے گا کیا میرے مقرر کردہ فرشتوں نے تم پر زیادتی کی ہے وہ انسان کہے گا نہیں ہے میرے رب اے میرے رب سب کچھ جو کچھ اس کے اندر درج ہے سب صحیح ہے رب العالمین سوال کریں گے افلک عذرنا وحسنا کیا تمہارے پاس کوئی عذر ہے کوئی بہانہ ہے یا کوئی اچھائی بھی موجود ہے آج دنیا کے اندر
हम बहाने तलाश करते हैं, उज्र तलाश करते हैं, लेकिन क़यामत के दिन रब्बुल आलमीन खुद कहेंगे, क्या कोई उज्र है तुम्हारे पास, कोई बहाना है? इंसान वहां कैसे झूठ बोलेगा? इंसान झूठ भी बोलना चाहेगा तो कैसे झूठ बोलेगा? जुबान पर ताले लगा दिए जाएंगे, इंसान के हाथ बोलेंगे, इंसान के पैर बोलेंगे, उस दिन बहाना नहीं चलेगा। वो इंसान से जब सवाल किया जाएगा, अफलका उज्रुन हसना, क्या तुम्हारे पास कोई उज्र है, कोई बहाना है, या तुम्हारे आमाल में से कोई अच्छाई भी मौजूद है? वो इंसान कहेगा नहीं है मेरे रब। रब्बुल आलमीन कहेंगे नहीं है एक अच्छाई, ला जुल्म अलैका लियोम, सुन लो आज तुम पर ज्यादती नहीं होगी। फयुखरज लहू बिताका, एक मामूली सा कागज निकाला जाएगा, बिताका वरके को कहते हैं, मामूली से कागज को, इसमें क्या लिखा होगा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, जिसमें अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह दर्ज होगा, वो इंसान कहेगा ए मेरे रब, इन 99 दफ्तरों के सामने इस मामूली से कागज की क्या हैसियत, इस मामूली से वरके की क्या हैसियत है? فَتُوضَعُ السِّجِلَّاتُ فِي كِفَّةٍ وَالْبِطَاقَةُ فِي كِفَّةٍ فَتَرَشَّتِ السِّجِلَّاتُ وَثَقُلَتِ الْبِطَاقَةُ, 99 दफ्तरों को तराजू के एक पल्ले में रख दिया जाएगा, 99 दफ्तरों को तराजू के एक पल्ले में रख दिया जाएगा, और उस मामूली से कागज को एक पल्ले में तमाम पल्ले झुक जाएंगे। وَثَقُلَتِ الْبِطَاقَةُ, वो मामूली सा कागज ये इन तमाम दफ्तरों पर भारी पड़ जाएगा। क्यों मोहतरम सामईन, क्यों आखिर? क्योंकि उस इंसान ने गुनाह किए थे, गलतियां की थी, खताएं की थी, सैयाद का इर्तकाब किया था, ज़ुलूम व मासियत का इर्तकाब किया था, लेकिन उसका ईमान था रब्बुल आलमीन पर, उसका अकीदा था रब्बुल आलमीन पर, पूरे तवक्कुल के साथ, पूरे एतमाद के साथ उसने रब्बुल आलमीन को रब जाना था, रब्बुल आलमीन को अपना रब समझा था, अपना मालिक समझा था, उसी को अपना महबूब समझा था। इसी वजह से उस इंसान के लिए ये कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह सबसे बड़ा नजात का कलमा बन गया। उसने रब्बुल आलमीन के साथ कभी किसी को शरीक नहीं ठहराया था। एक इंसान जो कलमे का एतराफ करता है, कलमे का कायल है, कलमे को पूरी सच्चाई के साथ पढ़ता है, उसके माने पर, उसके मफहूम पर, उसके तकाज़ों पर अमल पैदा होता है, तो ऐसा इंसान रब्बुल आलमीन के नजदीक सुरखुरु होगा, कामयाब होगा। आइए आपके सामने वो हदीस रखूं जिसके रावी मुआद बिन जबल है। मुआद बिन जबल कहते हैं, कुंतु रदीफ़ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला हिमारिन, मैं अल्लाह के रसूल के साथ एक गधे पे सवार था। कुंतु रदीफ़ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला हिमारिन, फ़काल ली या मुआद, फ़काल ली या मुआद, ए मुआद, अल्लाह के रसूल ने मुझे मुखातब किया, कुल्तु लब्बैक या रसूल अल्लाह, फिर मुखातब किया, कुल्तु लब्बैक या रसूल अल्लाह, फिर मुखातब किया, कुल्तु लब्बैक या रसूल अल्लाह, तीन मरतबा मुखातब किया, और मैंने कहा ऐ अल्लाह के रसूल, मैं हाजिर हूँ, मैं मौजूद हूँ। जब इंसान किसी को मुतवज्जे करना चाहता है, उसकी पूरी तवज्जो से मतलब होती है, तो तकरार करता है, एक ही बात को मुकर्रर कहता है, तो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने यहाँ चाहा कि हज़रत मुआद पूरी तवज्जो मेरी तरफ मोड़ ले। क्या फरमाया, अतदरी मा हक़ुल्लाहि लिल्लिबाद व मा हक़ुल इबादिल्लाह, ए मुआद, क्या तुम्हें इल्म है, क्या तुम्हें इस बात से आगाही हासिल है, अतदरी मा हक़ुल्लाहि लिल्लिबाद, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का हक बंदों पर क्या है और बंदों का हक अल्लाह रब्बुल आलमीन पर क्या है? हज़रत मुआद ने कहा, अल्लाह व रसूलुहु आलम, अल्लाह उसके रसूल बेहतर जानते हैं। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, हक़ुल्लाहि अल-इबाद अन याबुदूहु व ला युशरिकू बिही शैया, अल्लाह रब्बुल आलमीन का हक बंदों पर यह है कि अन याबुदूहु, कि बंदे सिर्फ और सिर्फ रब्बुल आलमीन की इबादत करें, व ला युशरिकू बिही शैया, रब्बुल आलमीन के साथ किसी को शरीक ना ठहराएं, और जब बंदे ऐसा करने लगे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन पर क्या जिम्मेदारी आई होती है, अल्लाह युअज़्ज़िब मन ला युशरिकु बिही शैया, कि रब्बुल आलमीन किसी को अज़ाब में मुब्तला ना करे, मन ला युशरिकु बिही शैया, जो उसके साथ किसी को शरीक नहीं ठहराता। तो मोहतरम सामीन,
अकीदे तौहीद ये इस्लाम की असास है, इस्लाम की पहचान है, मुसलमानों की शनाख्त है, और इस्लाम की बुनियादों में से, इस्लाम के वसूलों में से सबसे पहला वसूल है, जैसा कि नबी करीम ने बयान फरमाया, बुनियल इस्लाम वाला खम्स शहादत अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, कि इस्लाम की बुनियाद जिन पांच चीजों पर है उनमें से सबसे पहली चीज शहादत अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह, इस बात की गवाही देना कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं, अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। एक मर्तबा सही मुस्लिम और सही बुखारी की गालिबन रिवायत है, एक देहाती आता है अल्लाह के रसूल से कहता है दुल्लनी अला अमलिन इज़ा अमिलतुहु दखलतुल जन्ना। इसी तरह मुस्लिम की रवायत में है कि अल्लाह के रसूल कुछ मुझे ऐसे आमाल बतला दीजिए युकर्रिबुनी मिनल जन्ना व युबाइदुनी मिनन नार, जो मुझे जन्नत से करीब कर दे और जहन्नम से दूर कर दे। अल्लाह के रसूल ने फरमाया अंत शहद अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह व तुकीम अस्सला व तूती अज़्ज़का व तसूम रमज़ान व तहज्जुल बैत। ये पांच चीजें आपने बतलाई, ये पांच चीजें आपने बतलाई। उस देहाती ने कहा कि मैं इससे ज्यादा कुछ नहीं करूंगा। जब वो देहाती चले गया तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया मन सर रहु अन यंजुर इला रजुल मिन अहलिल जन्ना फलयंजुर इला हादा। जिस शख्स को खुशी हासिल होती हो, सुकून हासिल होता हो, मुसर्रत हासिल होता हो, तमानीनत हासिल होता हो कि वो किसी जन्नती को देखे, फलयंजुर इला हादा, तो इस देहाती को देख ले। उसके किन आमाल की बुनियाद पर अल्लाह के रसूल ने फरमाया, ये जो रसूल करीम ने इस्लाम के पांच बुनियादी अहकाम बयान फरमाए, उस देहाती ने कहा कि मैं इन आमाल पर मुकम्मल तौर से अमल पैरा हो जाऊंगा, जम जाऊंगा, जिसकी बुनियाद पर अल्लाह के रसूल ने उसे जन्नत की बशारत और जन्नत की जमानत दे दी। एक मर्तबा का वाकया है, किसी ने अर्ज किया अल्लाह के रसूल मुझे बतला दीजिए दो वाजिब कर देने वाली चीजें क्या है, दो वाजिब कर देने वाली चीजें बतलाइए। हैते जाबिर रावी हदीस हैं, अल्लाह के रसूल ने फरमाया मन قال لا اله الا الله لا يشرك به شيئا دخل الجنه, जिसने ला इलाहा इल्लल्लाह कहा, ला इलाहा इल्लल्लाह कहने के बाद रब्बुल आलमीन के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराया, दखल अल जन्ना, जन्नत में दाखिल हो गया। और जिसने ला इलाहा इल्लल्लाह कहा और उसके बाद रब्बुल आलमीन के साथ किसी को शरीक ठहराया, दखल अल नार, वो जहन्नम में दाखिल। तो कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह का जुबान से कह देना ये काफी नहीं, कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह का जुबान से कह देना ये काफी नहीं, बल्कि उसके कुछ तकाजे हैं। रब्बुल आलमीन ने तो कुरान मजीद में फरमाया वमा युमिनु अक्सरहुम बिल्लाहि इल्ला वहुम मुशरिकून, वमा युमिनु अक्सरहुम बिल्लाहि इल्ला वहुम मुशरिकून। हो सकता हमारे बाल भाइयों को ये चौंका देने वाली चीज नजर आए, रब्बुल आलमीन ने क्या फरमाया वमा युमिनु अक्सरहुम बिल्लाह, कि रब्बुल आलमीन पर ईमान लाने वाले अक्सर लोग, रब्बुल आलमीन पर ईमान लाने वाले जो रब्बुल आलमीन के कलमे का एतराफ करते हैं, कलमा को जुबान से विर्द करते हैं, वमा युमिनु अक्सरहुम बिल्लाहि इल्ला वहुम मुशरिकून, वो क्या करते हैं, शिर्क करते हैं, जुबान से कलमा पढ़ने के बावजूद उनका अमल मुशरिकाना है। तो मोहतरम सामीन, किन बुनियादों पर कहा गया, किन बुनियादों पर कहा गया, आपको मालूम होगा अगर आप कुरान मजीद का मुताला करते होंगे तो आपके सामने ये चीज होगी कि नबी करीम अलैहिस्सलाम जिस कौम पर मबूस किए गए, जिस कौम के सामने भेजे गए, क्या वो कौम अल्लाह रब्बुल आलमीन का एतराफ नहीं करती थी, अल्लाह रब्बुल आलमीन को अपना रब नहीं समझती थी, समझती थी। कुरान मजीद का मुताला कीजिए फैदा रकीबू फिल फुल्क दाउ अल्लाह मुखलिसीन लहु दीन, फैदा रकीबू फिल फुल्क दाउ अल्लाह मुखलिसीन लहु दीन, जब वो समुंदर में सफर करते थे उनकी कश्तियां हिचकोले खाने लगती थी, डगमगाने लगती थी, डावाडोल होने लगती थी, दाउ अल्लाह मुखलिसीन लहु दीन, पूरे इखलास के साथ, पूरे इखलास के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन को पुकारते थे, और जब नजात पा जाते थे फैदा हुम यशरिकून, तो शिर्क करने लगते। कुरान मजीद में रब्बुल आलमीन ने जगह जगह
رسول کریم کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ اے نبی کریم علیہ السلام سے سوال کیجئے وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ فَأَنَّى يُؤْفَكُونَ اللہ یبسط الرزق لمن یشاء من عباده ویقدر له ان اللہ بكل شيء علیم وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ نَزَّلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَحْيَا بِهِ الْأَرْضَ مِن بَعْدِ مَوْتِهَا لَيَقُولُنَّ اللَّهُ قُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ اے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام وَلَئِن سَأَلْتَهُم اگر آپ ان سے سوال کریں من خلق السماوات والارض زمین و آسمان کا خالق کون ہے آسمان اور زمین کا خالق کون ہے شمس و قمر کو مسخر کرنے والا کون ہے تو ان کا جواب کیا ہوگا وہ صراحتاً کہیں گے اللہ رب العالمین یہ کس کی بابت قرآن مجید فرما رہا ہے یہ ان مشرکین کی بابت ہے یہ ان اہل مکہ کی بابت ہے جن کے اندر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دعوت کا پیغام لے کر گئے تھے وہ رب کو اللہ رب العالمین کو رب مانتے تھے وہ اللہ رب العالمین کو رب مانتے تھے اور آج ہم مسلمانوں کے اندر مومنوں کے اندر کیا ہے کلمے کا ورد کرنے والے ہیں رب العالمین کو رب ماننے والے ہیں لیکن ہمارے اور ان مشرکین کے مابین کچھ بھی فرق نہیں رہ گیا کچھ بھی فرق نہیں رہ گیا آگے کیا فرمایا وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ فَأَنَّى يُؤْفَكُونَ اللہ یبسط الرزق لمن یشاء من عباده ویقدر له اللہ رب العالمین ہی کی ذات ہے جو بندوں کو کشادہ رزق دیتا ہے جسے چاہتا ہے کشادگی اجازت دیتا ہے جسے چاہتا ہے تنگ کر دیتا ہے قرآن مجید میں دوسری جگہ رب العالمین نے فرمایا قل من يرزقكم من السماء والارض ام من يملك السمع والابصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الامر فسيقولون الله فقل افلا تتقون کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ان سے دریافت کیجئے آسمان اور زمین سے تم کو رزق کون دیتا ہے تمہاری سماج کا تمہاری بصارت کا تمہاری کانوں کا تمہاری نکاحوں کا مالک کون ہے اور کون زمین سے پیدا کرتا ہے وَمَنْ يُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ کون زمین سے پیدا کرتا ہے زمین سے نکالتا ہے وَمَنْ يُدَبِّرُ الْأَمْرَ کون کائنات کی تدبیر کرتا ہے فَسَيَقُولُونَ اللَّهُ تو صراحتاً کہیں گے اللہ رب العالمین اسی طرح قرآن مجید میں دوسری جگہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ قُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ تو محترم سامعین کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح زمانے جاہلیت کے اندر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت کے بعد اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت سے پہلے اہل مشرکین اللہ رب العالمین کو رب مانتے تھے رب العالمین کی ربوبیت کا اعتراف کرتے تھے لیکن اعتراف کرنے کے ساتھ ساتھ کیا تھا ان کے عمل میں شرک پایا جاتا تھا اور جب ان سے کہا جاتا تھا کہ آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں آپ ایسے اعمال کیوں کر رہے ہیں تو کیا کہتے تھے مَا نَعْبُدُهُمْ إِلَّا لِيُقَرِّبُونَ إِلَى اللَّهِ زُلْفَى مَا نَعْبُدُهُمْ إِلَّا لِيُقَرِّبُونَ إِلَى اللَّهِ زُلْفَى یہ زمانے جاہلیت کے مشرکین کا وہ جواب ہے جن سے قرآن نے نقل کیا ہے اور آج کے مشرکین کا بھی جواب کیا ہے مَا نَعْبُدُهُمْ إِلَّا لِيُقَرِّبُونَ إِلَى اللَّهِ زُلْفَى هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِنْدَ اللَّهِ یہ دو جواب قرآن مجید نے نقل کیا ہم ان کی عبادت اس وجہ سے کرتے ہیں لِيُقَرِّبُونَ إِلَى اللَّهِ زُلْفَى کہ ہمیں اللہ رب العالمین سے قریب کر دیں اور دوسری جگہ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِنْدَ اللَّهِ یہ ہمارے سفارشی ہوں گے ہمارے لیے وسیلہ بن جائیں گے ہمارے لیے شفاعت کا ذریعہ بن جائیں گے اللہ رب العالمین کے پاس یہ زمانہ جاہلیت کے مشرکین کہتے تھے اور آج کے مشرکین کا کہنا بھی یہی ہے کہ یہ اولیاء اللہ ہیں یہ اولیاء اللہ ہیں یہ ان کا مقام بہت اونچا ہے یہ کائنات میں تصرف کر سکتے ہیں کائنات کی ملکیت ان کے ہاتھوں میں ہے اولیاؤں کی بابت فقیروں کی بابت درویشوں کی بابت مزاروں کی بابت خانقاہوں کی بابت کر دیکھیے ایسے ایسے مشرکانہ آئے پائے جاتے ہیں جب ان کے سامنے آپ قرآن و حدیث کی گفتگو کریں تو آپ کو جاہل کافر تک کہنے پر آ جاتے ہیں جبکہ دیکھیے قرآن نے اتنی صراحت کے ساتھ اتنی وضاحت کے ساتھ کہا کہ یہ مشرکین رب العالمین کو رب مانتے تھے رب العالمین کی ربوبیت کا اقرار کرتے تھے رب العالمین کو اس کائنات کا مالک سمجھتے تھے لیکن انہیں مشرک کہا گیا انہیں مشرک کہا گیا صرف اس بنیاد پر کہ وہ رب العالمین کے ساتھ شرک کرتے تھے اور ان کا جواب کیا ہوتا تھا هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِنْدَ اللَّهِ یہ ہماری سفارشی ہوں گے اللہ رب العالمین کے آپ کو معلوم ہے ایک مرتبہ صحیح بخاری کی غالباً روایت ہے ابو ہریرہ راوی حدیث ہیں کیا فرمایا ابو ہریرہ نے سوال کیا اللہ کے رسول
कि क़यामत के दिन आपकी सिफारिश का, आपकी शफात का सबसे ज्यादा मुस्तहिक कौन होगा, हकदार कौन होगा? असदुन्नास बिशफाति का यौमल क़ियामा, क़यामत के दिन आपकी सिफारिश का सबसे ज्यादा हकदार कौन होगा? अल्लाह के रसूल, अल्लाह के रसूल ने कहा, ए अबू हुरैरा, मुझे मालूम था, मुझे इस बात का इल्म था कि सवाल को सिर्फ तुम्हारे अलावा कोई और करेगा ही नहीं, क्योंकि इल्म की बाबत जो तुम्हारा हिस्स है, तुम्हारा शौक है, तुम्हारी जस्तजू है, उसकी बुनियाद पर मुझे मालूम था कि इसके बारे में सिर्फ तुम ही सवाल करोगे। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, असदुन्नास बिशफाति यौमल क़ियामत मन क़ाला ला इलाहा इल्लल्लाह खालिसन मिन क़बल नफ्सिही। देखिए, रसूल करीम ने तौहीद की तालीम दी कि असदुन्नास बिशफाति यौमल क़ियामा, क़यामत के दिन मेरी शिफात का सबसे ज्यादा हकदार, सबसे ज्यादा मुस्तहिक वो इंसान होगा जो पूरे पूरी गहराई के साथ, पूरी सच्चाई के साथ, पूरे इखलास के साथ कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ता हो। तो मोहतरम सामीन, ये हदीसें जो आपके सामने रखी गई, ये हदीसें और कुफार मुशरिकीन की बाबत जो आयात आपके सामने रखे गए, अगर उन आयात की रोशनी में, उन वाकयात की रोशनी में अगर हम देखें कि आज के मौजूदा मुसलमान क्या जमाने जाहिलियत के मुशरिकीन की रविश पर नहीं चल रहे हैं, जमाने जाहिलियत के तरीकों पर नहीं चल रहे हैं क्या? आज जब उन्हें आप ये कहते हैं कि इन मुर्दों से अपने सवालात मत करें, इन मुर्दों से अपनी जरूरियात मत तलब करें, इन औलियाओं के मजारों पर मत जाएं, इन दरगाहों और आस्थानों पर अपनी जबीने न्याज खम ना करें, इन लोगों के सामने नजर न्याज ना करें, इन लोगों के नाम से कुर्बानियां ना करें, तो क्या कहते हैं? क्या वो ये नहीं कहते हैं कि औलियाउल्लाह हैं, ये बहुत ही पहुंचे हुए बुजुर्ग हैं, बहुत ही अजीम हस्तियां हैं, ये क़यामत के दिन हमारी सिफारिश करेंगे, क़यामत के दिन हमारी सिफारिश करेंगे। और आज गुमराही का सबसे बड़ा बाप जो खुल गया है, सबसे बड़ा दरवाजा खुल गया है, यह औलियाउल्लाह के नाम पर है। औलियाउल्लाह के नाम पे गुमराहियत का ऐसा बाप खुल गया है कि जिसे देखो यह औलियाउल्लाह है, यह औलियाउल्लाह है, यह औलियाउल्लाह है। मोहतरम सामीन, अगर हम नबी करीम अलैहिस्सलाम की सीरत का मुताला करें, कुरान मजीद का मुताला करें, तो हमें बेशुमार ऐसे वाकयात मिलेंगे जो हमारी आंखें खोल देने के लिए काफी है। आप नबी करीम अलैहिस्सलाम को देखिए, नबी करीम अलैहिस्सलाम पर जब वही की जाती है, इब्तिदा में आप पर वही की जाती है और नबी करीम अलैहिस्सलाम को बतलाया जाता है, वलकद बअथना फी कुल्ली उम्मतिन रसूला अनेदुल्लाह वस्तनिबुत तागूत, कि देखिए हमने हर मिल्लत के अंदर, हर कौम के अंदर एक रसूल भेजा। मकसद यह था अनेबुदुल्लाह, कि अल्लाह की परस्तिश करो, अल्लाह की इबादत करो और तागूत से इज्तनाब करो। वस्तनिबुत तागूत, तागूत किसे कहते हैं? कुल्लु मा उबिदा मिन दुनिल्लाह, हर वो चीज चाहे शजर हो चाहे हजर हो, रब्बुल आलमीन की मखलूकात में से जिस चीज को, चाहे वो शम्स व कमर हो, चाहे वो कवाकिब हो, जिसको भी रब्बुल आलमीन के अलावा रब बना लिया जाए, ताजीम की जाए, बर्तरी की जाए, उसे अजीम मखलूक समझा जाए, वो क्या हो जाएगा? तागूत के जुमरे में दाखिल हो जाएगा, वो तागूत के जुमरे में दाखिल हो जाएगा। मोहतरम सामीन, नबी करीम अलैहिस्सलाम को जब भेजा गया तो आपने अपनी कौम को, अपने अइज़ा अक़ारिब को जमा किया, यज्जा किया, सबकी महफिल बुलाई, सबको दावत ताम दिया और क्या फरमाया? अनकिज़ू अनफुसकुम मिनन्नार, अनकिज़ू अनफुसकुम मिनन्नार, अपने आप को जहन्नम की तपिश से, जहन्नम की आग से बचा लो, अनकिज़ू अनफुसकुम मिनन्नार, जहन्नम की आग से बचा लो, मैं तुम्हारे लिए जर्रा बराबर मालिक नहीं हूं। कुरान मजीद में रब्बुल आलमीन ने नबी की बाबत फरमाया, नबी ने कहा कुल ला अमलिकु लिनफ्सी नफ़अ वला ज़र्रा इल्ला मा शा अल्लाह, ऐ नबी कह दीजिए ला अमलिकु लिनफ्सी, मैं अपने आप के लिए किसी नफा नुकसान का मालिक नहीं हूं, इल्ला मा शा अल्लाह। जब नबी अपनी बाबत कह रहे हैं, नबी को इतना पावर नहीं दिया गया, इतनी कुव्वत नहीं दी गई, इतनी अथॉरिटी नहीं दी गई जो किसी को हिदायत दे सके, किसी को नफा नुकसान पहुंचा सके, तो आज जिन लोगों की बाबत तरह तरह के अकायद रखते हैं, जिनसे फरियादें करते हैं, जिनसे अपनी जरूरतें तलब करते हैं, उन्हें कहां इतनी अथॉरिटी है? जब नबी को अथॉरिटी नहीं, रसूलों को अथॉरिटी नहीं, जो उस जमाने के औलियाउल्लाह शुमार होते हैं, उन्हें इतना पावर नहीं दिया गया, तो आज के मौजूदा जमाने में कहां किसी को इतना पावर मिल सकता है?
देखिए नबी करीम अलैहिस्सलाम अपनी चाचा को कहते हैं या अम्मी कुल ला इलाहा इल्लल्लाह या अम्मी कुल ला इलाहा इल्लल्लाह कलिमतन मुहाज्जुलका बिहा इंदल्लाह। ऐ मेरे चाचा मोहतरम ला इलाहा इल्लल्लाह कह दीजिए, कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह कह दीजिए, मुहाज्जुलका बिहा इंदल्लाह, मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास इस कलमे के जरिए हुज्जत कर लूंगा। अबू जहल बैठा है, अब्दुल्लाह बिन अबी उमैया बैठा है, दोनों कहते हैं अतरगबो अन मिल्लत अब्दुल मुत्तलिब, सही बुखारी की रवायत है अतरगबो अन अब्दुल मुत्तलिब अन मिल्लत अब्दुल मुत्तलिब, क्या आप दीन अब्दुल मुत्तलिब से मुनहरिफ हो जाएंगे, क्या अब्दुल मुत्तलिब के दीन को अबतर कर देंगे। आखिरकार अबू तालिब की वफात होती है दीन अब्दुल मुत्तलिब के, नबी करीम अलैहिस्सलाम नहीं हिदायत दे सके, इन्नका ला तहदी मन अहबबता वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा, ए नबी जिसे आप चाहें उसे हिदायत नहीं दे सकते, जिसे आप चाहें उसे हिदायत नहीं दे सकते, और अल्लाह चाहेगा तो हिदायत देगा। तो आज जो अकाइद हमारे समाज में हमारे माशरे में मुसलमानों के माबैन पनप रहे हैं, परवान चढ़ रहे हैं, और ये तौहीद, लोग सोचते हैं कि तौहीद बहुत आसान मौजू है, गैर अहम मौजू है, माफ कीजिएगा, तौहीद इतना अहम तरीन टॉपिक है, इतना हसास मौजू है, जिसकी जरूरत है कि माशरे में बारह इस पर गुफ्तगू की जाए। सऊदी अरब के मशहूर आलिम दीन अल्लामा सालेह अल फौजान हफिज़हुल्लाह फरमाते हैं कि तौहीद एक ऐसी इबादत है, एक ऐसा अमल है जो हमारे जिंदगी का सबसे अहम तरीन शियार है, सबसे अहम तरीन जुज है, हम उठते बैठते हर कैफियत में तौहीद के मोहताज हैं, तौहीद के मोहताज हैं, क्योंकि हमारी पूरी जिंदगी का मकसद रब्बुल आलमीन ने जो बयान फरमाया वमा खलकतुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून, मैंने जिन्नात की इंसान की पैदाइश और तखलीक इसलिए की लियाबुदून, क्यों मेरी इबादत करें, और हमने खलकनल मौत वल हयात लियब्लुअकुम अय्युकुम अहसन अमला, मौत और जिंदगी बनाया, मौत और जिंदगी को पैदा किया, लिया लुआ कुमाई कुमासमा वाला, ताकि हम परखें, जांचें, एक मियार देखें कि तुम में से अमल के एतबार से सबसे अच्छा कौन है, लिया लुआ कुमाई कुमासमा वाला, देखिए कितना बेहतरीन जुमला कुराने मजीद के अंदर है अय्यु कुमासमा वाला। एक नुक्ता बयान करूंगा, रब्बुल आलमीन ने अक्सर अमला नहीं कहा, रब्बुल आलमीन ने यह नहीं कहा कि हम देखें कौन ज्यादा अमल करता है, रब्बुल आलमीन को ज्यादा अमल महबूब नहीं, रब्बुल आलमीन को महबूब यह है अहसन अमला, अमल के एतबार से सबसे बेहतरीन कौन है। अहसन का मतलब क्या होगा, इंसान जब अमल करता है, ये कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह और मोहम्मद रसूलुल्लाह जो कलमा है, इसमें एक और नुक्ता पाया जाता है, क्या पाया जाता है कि इंसान जब अमल करे तो उसके इस अमल में क्या हो, रब्बुल आलमीन की रजा पाई जाए, वो अमल कर रहा हो तो रब्बुल आलमीन के लिए कर रहा हो, कोई भी अच्छाई कोई भी नेकी अगर वो रब्बुल आलमीन के लिए कर रहा है तो उस पर उसे अजर मिलेगा, और रब्बुल आलमीन के करने के साथ साथ तरीका किसका हो, रसूल करीम के बताए हुए तरीके के मुआफिक हो तो वह अमल काबिल कबूल होगा। अगर अल्लाह के लिए कर रहा है लेकिन तरीका तरीके नबवी से हटकर है तो वह अमल फासिद। आसनो अमला का मतलब यही हुआ कि इंसान जो अमल कर रहा है वो अमल क्या हो, अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए हो, अल्लाह रब्बुल आलमीन की रजा पाई जाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन की खुशनुदी का तालिब हो, और नबी करीम अलैहिस्सलाम के बताए हुए तरीके के मुआफिक हो। तो मोहतरम सामीन, ये तौहीद जो इस्लाम का सबसे अहम तरीन जुज है, आज मुसलमानों की अक्सरियत रब्बुल आलमीन के बकौल वमा युमिन अक्सरुहुम बिल्लाहि इल्ला हुम मुशरिकून, कि मुसलमान या मोमिनों की अक्सरियत रब्बुल आलमीन पर ईमान लाने के बावजूद शिर्क करते हैं, गुमराही में मुब्तला हैं, ज़लालत में मुब्तला हैं, फिस्क व फुजूर में मुब्तला हैं, और यह हकीकत भी है, हम अपनी निकाहों से इसका मुशाहिदा भी करते हैं कि जिस तरह की बिदआत, जिस तरह के खुराफात, जिस तरह के शिर्क समाज में परवान चढ़ रहे हैं, समाज में परवान चढ़ रहे हैं, और सुन्नत रसूल को जिस तरह फरामोश किया जा रहा है, बस औकात ऐसा होता है जब इंसान को बतलाया जाता है कि ये बिदात है, ये शिर्क है, ये समाज के अंदर ऐसी बुराइयां दर आई हैं, दाखिल कर दी गई हैं जो रब्बुल आलमीन की मना करता चीजें हैं, तो इंसान क्या कहता है, इंसान क्या कहता है, इंसान कहता है कि आप शिर्क पर गुफ्तगू मत करें,
बिदात पर गुफ्तगू मत करें, आप समाज के अंदर मुआशरे के अंदर इत्तेहाद को खत्म करना चाहते हैं, इत्तेहाद को खत्म करना चाहते हैं। जब हम लोगों के सामने इस्लामी तालीमात रखते हैं, उन्हें बतलाते हैं कि शिर्क क्या है, बिदात क्या है, और अगर हम शिर्क और बिदात से लोगों को आगाह नहीं करेंगे तो कौन आगाह करेगा, शिर्क और बिदात से लोगों को आगाह नहीं करेंगे तो कौन आगाह करेगा। हमारी जिम्मेदारी यह है। शेखुल इस्लाम इमाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह का कौल बयान करता चलूं, जिसमें इमाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह बयान फरमा रहे हैं, इन्ना तहज़ीरुल उम्मत मिनल बिदअ वल क़ाइलीन बिहा वाजिबुन, इन्ना तहज़ीरुल उम्मत मिनल बिदअ, उम्मत मुहम्मदिया को, मिल्लत इस्लामिया को बिदात और आले बिदात से मुतनब्बेह करना जरूरी है। अगर हम लोगों को बिदातों से वाकिफ नहीं कराएंगे तो वही बिदातें हमारे दीन में दाखिल हो जाएंगी, और जब बिदातें पनपती हैं, और एक किसी का मशहूर कौल है कि एक बिदात ईजाद होती है तो एक सुन्नत मिटा दी जाती है, और कोई सारा ऐसा नहीं गुजरता जिसमें एक सुन्नत ना मिटाई जाती हो, एक बिदात ना ईजाद की जाती हो। इमाम इब्न तैमिया ने कहा कि बिदातों पर गुफ्तगू करना, बिदातों से मुतनब्बे करना, यह इंतहाई जरूरी है। और इमाम इब्न तैमिया की शख्सियत की बाबत आपको इल्म होगा कि ये वो अजीम इमाम हैं जिन्होंने अपनी पूरी जिंदगी बिदातों के इस्तेसाल में गुजार दी। कभी कबूलियों का सामना हुआ तो कभी सूफियों का सामना हुआ, कभी मोतजला का सामना हुआ तो कभी खवारिज का सामना हुआ, गर्ज ये कि इन्होंने पूरी जिंदगी इल्म की अशात में, इल्म की अशात में गुजार दी। इमाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह की जिंदगी के वाकयात का मुताला करें, यही इमाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह हैं। मुख्तलिफ इलाकों से सवालात आते हैं, जोहर में बैठते हैं, असर में पूरी एक किताब तैयार, चाहे अकीदा वास्तिया हो, अकीदा हमुया हो, और बेशुमार किताबें हैं शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह की। तकरीबन उलमा ने बयान किया है कि इमाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह की 500 से ज़ायद तसानीफ हैं, उनकी पूरी जिंदगी इल्म में गुजरी। 18-19 साल की उम्र में शाम के अंदर तफसीर का दर्स देने लगे, तफसीर का दर्स देने लगे। लिखने वालों ने लिखा, आपकी तारीफ में लोगों ने बयान किया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इल्म को उनके लिए इसी तरह मोम कर दिया था जैसे दाऊद अलैहिस्सलाम के लिए लोहा मोम कर दिया गया था। लिखने वालों ने लिखा, कुल्लुल उलूम बैना आइनैही या खुद मा युरीद व यतरक मा युरीद, कि पूरी इल्म, पूरा इल्म उनकी निगाहों के सामने है, तमाम उलूम व फुनून, चाहे हदीस का हो चाहे तफसीर का हो, गर्द ये कि उलूम व फुनून के तमाम दरवाजे उनके सामने खुले हुए थे, जब चाहते जो चाहते ले लेते। यही इमाम इब्न तैमिया है जिनकी बाबत लोगों ने कहा, कुल्लु हदीसिन ला यारिफ इब्न तैमिया फलैस बिहदीसिन, हर वो हदीस जिसे इब्न तैमिया नहीं जानते फलैस बिहदीसिन, वो हदीस नहीं हो सकती। इल्म का ये मकाम था उनका। मोहतरम सामीन, तो शेखुल इस्लाम इमाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह का कौल बहुत अहम तरीन कौल है। इसी तरह इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह का भी एक कौल है। इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने सवाल किया कि अन्नर रजुल यसूम व यसल्ली व यअतकिफ, एक इंसान है जो नमाज पढ़ता है, रोजा रखता है, एतकाफ करता है, हल वो अफजल, क्या वो ज्यादा अफजल है? एक इंसान जो नमाज पढ़ता है, रोजा रखता है, एतकाफ करता है, वो ज्यादा अफजल है, या वो इंसान जो बिदात और अहले बिदात के सिलसिले में गुफ्तगू करता है वो ज्यादा अफजल है? तो इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह ने क्या कहा, इन्नर रजुल यसूमा व यसल्ली व यअतकिफ फइन्नमा हुवा लिनफ्सिही, इंसान नमाज पढ़ता है, रोजा रखता है, इतकाफ करता है, या अमाल उसके साथ खास है, या अमाल उसके साथ खास है, उसका सवाब उसे मिलेगा। लेकिन एक इंसान जो बिदात और अहले बिदात के सिलसिले में गुफ्तगू करता है, मुआशरे के अंदर, समाज के अंदर, माहौल के अंदर लोगों को बतलाता है कि वो जमातें हैं, तहरीकें हैं, तंजीमें हैं जो आपको जलालत की दावत देती हैं, गुमराही की दावत देती हैं, किसको फजूर की दावत देती हैं, शिर्क और बिदात की दावत देती हैं, ये इंसान ज्यादा अफजल है। मोहतरम सामीन, आज जो लोग इस बात का ढंडोरा पीटते हैं कि शिर्क और बिदात पर गुफ्तगू करना गोया कि समाज को बांटना है, मुआशरे को तकसीम करना है, इत्तेहाद के कलमे को मुनकसिम करना है, माफ कीजिएगा, हमारा कुरान भी इत्तेहाद की दावत देता है, इस्लाम भी इत्तेहाद की दावत देता है। आइए उस इत्तेहाद की तरफ, कुल या अहले किताब तआलू इला कलिमतिन सवाइन बैनना व बैनकुम अल्ला नअबुदु इल्लल्लाह व ला नुशरिक बिही शैया व ला यत्तखिज़ बादुना बादन अरबाबन मिन दूनिल्लाह। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबी को मुखातब करते हुए कहा, कुल या अहले किताब तआलू, ए नबी अहले किताब यहूद व नसारा से कहिए, तआलू इला कलिमतिन, आओ उस कलमे की तरफ, सवाइन बैनना
کہنا ہے وہ بینکم جو ہمارے اور تمہارے درمیان مشترک ہے, ہمارے اور تمہارے درمیان مشترک ہے. تمہاری یہودیت کی تعلیم, تمہاری نصرانیت کی تعلیم یہ تھی کہ صرف اور صرف اللہ رب العالمین کی پرستش کی جائے. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا, ہر امت کے اندر جو رسول بنایا گیا تھا اس کی دعوت کیا تھی؟ اَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ, اللہ کی عبادت کرو طاغوت سے اجتناب کرو. تو آؤ یہود و نصارا, تعالوا الى کلمۃٍ سَوَاءٍ بَیْنَنَا وَبَیْنَکُمْ, جو ہمارے اور تمہارے مابین مشترک ہے, اللہ نعبد الا اللہ, کہ اللہ کے علاوہ ہم کسی کی عبادت نہ کریں. اللہ نعبد الا اللہ ولا نشرک بہ شیئا, اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں. ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون الله, اور ہم میں سے ایک دوسرے لوگ ہم میں سے ایک دوسرے کو لوگ رب بناتے نہ پھرے. آج کیا حال ہے؟ حال یہی ہے کہ معاشرے کے اندر, سماج کے اندر لوگوں نے رب العالمین کو چھوڑ کر رب بنا لیا. کسی نے علماء کو بنا لیا تو کسی نے جملہ کو بنا لیا. حالات ایسے ہی ہیں, جو جتنی بڑی پگڑی پہن لے, جبا پہن لے, دستار پہن لے, علم نام کی کوئی چیز اس کے پاس نہ ہو, لیکن جب جبا اور پگڑی اور بڑے بڑے بال رکھنے کے بعد سب سے بڑے عالم شمار کیے جاتے ہیں. تو یہی ہے ان اللہ یقبض العلم انتزان انتزیہ من العباد, کہ اللہ رب العالمین بندوں سے علم کو چھین لے گا. بقبض العلماء, علماء کی وفات کے ذریعے. اور جب علماء نہیں بچیں گے تو روس جو حال سے سوال کیا جائے گا, جو حلا سے سوال کیا جائے گا, فسویلو سوال کیا جائے گا, فافتا وہ فتویٰ دیں گے. بغیر علم, لا علمی کی بنیاد پر, جہالت کی بنیاد پر کیا ہوگا؟ فضلو اضلو, خود تو گمراہ ہی ہیں, وہ اضلو اور گمراہ کرتے پھریں گے. تو محترم سامعین, یہ عقید توحید جو اسلام کی سب سے اہم ترین اساس ٹھوس اور بنیاد ہے, جب آپ کسی مشرک کو سمجھائیں, کسی مومن مشرک کو سمجھائیں, تو اسے انتہائی سنجیدگی کے ساتھ, انتہائی بردباری کے ساتھ, انتہائی دور اندیشی کے ساتھ آپ اس پر اٹیک نہ کریں, آپ اسے اٹیک نہ کریں, اسے قرآن و سنت کے دلائل کے ذریعے سمجھائیں, اس پر زیادتی نہ کریں, اسے قرآن کی مثالیں دیں, حدیث کی مثالیں دیں, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کی مثالیں دیں. مثالیں کس طرح دیں گے آپ؟ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی بابت تو آپ جانتے ہوں گے کہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام اب الانبیاء شمار کیے جاتے ہیں. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ عظیم ترین شخصیت تھی, وہ عظیم ترین نبی تھے جنہوں نے اپنی قوم کے اندر 950 سال دعوت و تبلیغ کا فریضہ انجام دیا. فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا 50 عَامًا, 950 سال اپنی قوم کے اندر دعوت و تبلیغ کا فریضہ انجام دیا. رب العالمین نے بھیجا, انا ارسلنا رسولا الی قومہ ان انذر قومک من قبل ان یاتیہم عذاب الیم, کہ اپنی قوم کو ڈراؤ قبل اس کے کہ ان پر دردناک عذاب آئے. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام 950 سال تک اپنی قوم کے اندر دعوت و تبلیغ کا فریضہ انجام دیتے رہے. 950 سال تک جب دعوت دیتے رہے, تھک گئے, پریشان ہو گئے, حیران ہو گئے, تو رب العالمین کے سامنے فریاد کی, رب العالمین سے فریاد کی, ربی انی مغلوب فانتصر, اے میرے رب میں مغلوب ہو گیا ہوں, میں مغلوب ہو گیا ہوں, فانتصر میری مدد فرما. سورہ نوح کے اندر رب العالمین نے ارشاد فرمایا, ربی لا تذر الارض من الكافرین دیارا انک ان تذرهم یذلوا عبادک ولا یلدوا الا فاجرا کفارا, رب اغفر لی ولوالدی ولمن دخل بیتی مومنا وللمومنین والمومنات ولا تزد الظالمین الا تبارا. کیا فرمایا؟ رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا, اے میرے رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا, اس روئے زمین پر کسی بھی کافر کو آباد نہ چھوڑ. لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا انک ان تذرهم یذلوا عبادک, اے میرے رب اگر تو نے انہیں چھوڑ دیا, یذلوا عبادک, یہ تیرے بندوں کو گمراہ کر دیں گے, ولا یلد الا فاجرا کفارا, اور ان کی جو نسل ہوگی یہ فسق و فجور میں مبتلا رہے گی. ولا یلد الا فاجرا کفارا, ربی اغفر لی, اے میرے رب مجھے بخش دے, مومنوں کو بخش دے, میرے خاندان والوں کو بخش دے. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا کی. جب حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے رب العالمین سے فریاد کی, رب العالمین سے گوہار لگائی, تو حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام سے جب نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم سے بحث و مباحثہ کیا, سمجھایا اور سمجھا کے ہار گئے, تو یوں ہی رب العالمین سے نہیں کہا بلکہ ان کی قوم کے لوگوں نے کیا کیا؟ قال یا نوح قد جادلتنا فاکثرتا جدالنا فاتنا بما تعدنا ان کنت من الصادقین. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام جب اپنی قوم کو سمجھا بجھا کر حیران ہو گئے, ان کی قوم مطالبہ کرنے لگی, قال یا نوح قد جادلتنا, اے نوح آپ نے ہم سے بہت ہی جھگڑا کر لیا,
बहुत ही बहसो तकरार कर ली फाक्सर था जिदालना हद हो गई फातिना बिमा तईदुना इन कुंता मिन सादिकीन वो अजाब ले आओ जिसका तुमने हमसे वादा किया है हमें कोई खौफ नहीं कोई डर नहीं लाओ अजाब जिसका तुम वादा कर रहे हो कि अगर तुम ईमान नहीं लाओगे तो तुम पर रब्बुल आलमीन का अजाब नाजिल होगा ले आओ अजाब तो रब्बुल आलमीन से फरियाद किया था हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने और रब्बुल आलमीन से फरियाद करने के बाद रब्बुल आलमीन ने कहा वस्नैल फुलका बियायुनिना व वहिना वला तुखातिबनी फिल लदीन ज़लमू इन्नहुम मुग़रकून ए नूह वस्नैल फुलका बियायुनिना हमारी निगाहों के सामने कश्तियों की तामीर करो कश्तियां बना वस्नैल फुलका बियायुनिना व वहिना और हमारे वही की रोशनी में और एक बात जान लेना वला तुखातिबनी फिल लदीन ज़लमू इन्नहुम मुग़रकून जिन लोगों ने ज़्यादती की है जिन लोगों ने जुल्म किया है जिन लोगों ने तोबा नहीं की जो शिर्क में मगन है वला तुखातिबनी मुझसे मुखातब मत होना मुझसे उनकी नजात के लिए मत कहना वला तुखातिबनी फिल लदीन ज़लमू इन्नहुम मुग़रकून सबके सब डुबो दिए जाएंगे सबके सब गर्क कर दिए जाएंगे कश्ती बन के तैयार रब्बुल आलमीन ने नूह अलैहिस्सलाम को पुकारा नू अपनी कश्ती में हर किस्म के शरीन परिंद को सबको दो दो किस्में सवार कर लीजिए हर किस्म के मखलूकात की दो दो किस्में अपनी कश्ती में सवार कर लीजिए सवार कर लेते हैं फफतहना बुआवस्समाय बिमाइन मुनहमिर व फज्जरना अर्ध उयूनन फल्तकल मा वला अमरिन कद कुदिर आसमान से मौसलाधार बारिश आसमान से मौसलाधार बारिश जमीन से चश्मा बह पड़ा आसमान से बारिश हो रही है जमीन से चश्मे उबल पड़े सबके सब हैरान और परेशान सबके सब डूब रहे हैं कैफियत का आलम यह कैफियत ऐसी है कि नूह अलैहिस्सलाम का बेटा नूह अलैहिस्सलाम का बेटा एक अलग थलग बुलंद तरीन चोटी पे खड़ा हुआ है हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को पुकारा वनादा नूह इब्नहु वकाना फी माज़लिन या बुनिय्या अरकब माना वला तकुन माल काफिरीन नूह अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को पुकारा और कहा ए मेरे बेटे हमारे साथ सवार हो जाओ काफिरों के साथ मत रहो قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم नूह अलैहिस्सलाम का बेटा कहता है سآوي إلى جبل मैं किसी बुलंद तरीन पहाड़ पर पड़ा ले लूंगा या आसिमोनी मिनल मा जो पानी से मुझे महफूज करेगी नूह अलैहिस्सलाम ने कहा ला आसिमा लियोम आज कोई जाय पना नहीं अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म से आज कोई भी जाय पना नहीं ये कश्ती ये सफीना यही नजात वाली कश्ती है मन रकीब नजा जो इसमें सवार हो गया वही नजात पा गया उसके अलावा किसी को जाय पना नहीं वहाल बैनहुमुल मौज वकान मिनल मुग़रकीन समुंदर की तुगियानी पानी की तुगियानी मौजें आई दोनों के दरमियान पानी हायल हो गया और नूह अलैहिस्सलाम का बेटा गर्क सैलाब की नजर ये किसका बेटा है नूह अलैहिस्सलाम का बेटा अबुल अंबिया का बेटा नूह अलैहिस्सलाम का बेटा नूह अलैहिस्सलाम इंतहाई मायूसी के आलम में शिकस्तगी के आलम में अफसुर्दगी के आलम में रब्बुल आलमीन से फरियाद करते हैं वनादा नूहन रब्बहु फकाल रब्बी इन्न इब्नी मिन अहली व इन्न वादकल हक व अंता हकमुल हाकिमीन नूह अलैहिस्सलाम ने रब से फरियाद की और कहा ऐ मेरे रब इन्न इब्नी मिन अहली मेरा बेटा मेरे खानदान वालों में से था मेरे घर वालों में से था इन्न इब्नी मिन अहली व इन्न वादकल हक और ऐ मेरे रब तेरा वादा बरहक है वांता हकमुल हाकिमीन और तू ही हकमुल हाकिमीन है तेरे आगे किसी का फैसला नहीं चलता इन्नहु लैसा मिन अहली قال يا نوح انه ليس من اهلك رب العالمين ने क्या कहा या नूह इन्नहु लैसा मिन अहलक सुन लो इन्नहु लैसा मिन अहलक तुम्हारा बेटा तुम्हारे खानदान वालों में से नहीं था क्यों इन्नहु अमलुन गैर صالح तुम्हारे बेटे के आमाल जो थे करतूत जो थे गए साले थे दुरुस्त नहीं थे फला तसल्ली मा लैसा लका भी इल्म तो तुम मुझसे सवाल ना करो इसी चीज की बाबत जिसका तुम्हें इल्म नहीं इन्नी अऊज़ुका अन तकूना मिनल जाहिलीन मैं तुम्हें नसीहत करता हूं कहीं ऐसा ना हो कि तुम जाहिलों में से शुमार किए जाओ व इल्ला तगफिरली व तरहमनी अकुन मिनल खासिरीन तो रब्बुल आलमीन से उन्होंने कहा कि मेरे रब मैं पनाह चाहता हूं कि मैं तुझसे सवाल करूं तुझसे दरियाफ करूं तुझसे तलब करूं मा लैसा ली बिही इल्म ऐसी चीजों की बाबत जिसका मुझे इल्म नहीं तू मुझे बख्श दे मुझ पर रहम फरमा वरना मैं खसारा उठाने वालों में से हो जाऊंगा देखिए समझाइए लोगों को
कि समझाने का अंदाज होना चाहिए कि हतनू जैसा जलीलुल कद्र पैगंबर अजीम तरीन नबी अपने बेटे के लिए रब्बुल आलमीन से फरियाद करते हैं, रब्बुल आलमीन के सामने गुहार लगाते हैं, लेकिन रब्बुल आलमीन ने नबी को फटकार दिया, नबी को मुतरब्बे कर दिया कि ऐ नबी ऐ नूह कहीं ऐसा ना हो तुम्हारे इस अमल की वजह से तुम्हें जाहिलों में शुमार किया जाने लगे। तो आज जिनकी बाबत ये अकीदा रखते हैं कि हमें नफा पहुंचा सकते हैं, नुकसान पहुंचा सकते हैं, हमारे नफा और नुकसान के मालिक हैं, उनके बारे में ये अकीदा दुरुस्त नहीं हो सकता। वो हमें कुछ भी नहीं फायदा पहुंचा सकते हैं। हो सकता है एक वक्त ऐसा भी आए कि बाज अफराद ये कहें कि ये तो पुराने नबी थे, ये अबुल अंबिया नूह थे, हमारे नबी तो अजीम तरीन नबी हैं, अजीम तरीन नबी हैं। और मुबालगा करते हुए वही जो मुस्तवी अरशदा खुदा बनकर उतर पड़ा है मदीने में मुस्तफा बनकर। जब नबी की बाबत यह अकीदा रख लिया जाए तो आइए उस नबी के बाबत भी सुना दूं। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने मशहूर मुनाफिक अब्दुल्ला बिन उबै बिन सलूल की नमाज जनाजा पढ़ी। अल्लाह के रसूल ने अपनी कमीज से दी नमाज जनाजा पढ़ी तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या फरमाया, इस्तगफिर लहुम औ ला तस्तगफिर लहुम इन तस्तगफिर लहुम सबईन मर्रा फलन यगफिर अल्लाह लहुम। ए नबी सुन लो, इस्तगफिर लहुम, आप इनके लिए इस्तगफार करें, बख्शिश करें या बख्शिश ना तलब करें, अगर चाहे आपने इनके लिए 70 मर्तबा भी बख्शिश तलब की, फलन यगफिर अल्लाह लहुम, रब्बुल आलमीन हरगिज हरगिज नहीं माफ करने वाला। देखिए नबी को कहा जा रहा है, हमारे रसूल मोहतरम को कहा जा रहा है, रब्बुल आलमीन कह रहे हैं कि ए नबी तुम जिसकी बाबत इस्तिगफार कर रहे हो रब्बुल आलमीन किसी भी कैफियत में माफ नहीं करने वाला। जब नबी को पावर नहीं दिया गया, नबी को जर्रा बराबर पावर नहीं दिया गया, तो आज के हमाशुमा इंसानों की क्या हैसियत क्या वक़ात है। और आगे रब्बुल आलमीन ने फरमाया, वमा काना लिन्नबी वल्लदीन आमनू यस्तगफिरू लिल्मुशरिकीन وَمَا كَانَ لِلنَّبِيِّ وَالَّذِينَ آمَنُوا, सुन लो, ना ही नबी के लिए ना ही आले ईमान वालों के लिए ये जायज है कहीं इस्तगफिरु लिल्मुशरिकीन, तो मुशरिकीन के लिए इस्तगफार तलब करें, मुशरिकीन के लिए इस्तगफार तलब करना ये जायज नहीं है, किसी भी कैफियत में किसी भी हालत में ये जायज नहीं करार दिया गया। मोहतरम सामीन, आज जो मुसलमानों में से एक ग्रोह का ये अकीदा है कि मुर्दे कब्र में सुनते हैं, मुर्दे हमारी पुकार सुनते हैं, रब्बुल आलमीन की सराहतें मौजूद हैं, सराहन आयतें मौजूद हैं, इन्नक ला तुस्मिउ सुम्मा वला तुस्मिउल मौता, के नबी इन्नक ला तुस्मिउ सुम्मा, अब बहरों को नहीं सुना सकते, एक बहरा इंसान है आप उसे नहीं सुना सकते, वला तुस्मिउल मौता और ना ही मुर्दों को सुना सकते हैं, वमा अंत बिमुस्मिइन मन फिल कुबूर, रब्बुल आलमीन ने सराहतन बयान फरमाया, वमा अंत बिमुस्मिइन मन फिल कुबूर, के नबी जो कब्रों के अंदर दफन कर दिए गए हैं आप उन्हें सुना नहीं सकते हैं। वाकई आपको मालूम होगा कि उमर बिन खत्ताब के जमाने में कह साली पड़ गई, खुशी साली आ गई, उस सूरत में क्या हुआ। आज जो ये लोग कहते हैं कि नबी करीम अलैहिस्सलाम की शख्सियत नफा नुकसान की मालिक है, हमें फायदा पहुंचा सकती है, हमारी सिफारिश कर सकती है, तो देखिए उमर बिन खत्ताब के जमाने में बुखारी की रवायत है, कहते हैं उमर बिन खत्ताब के जमाने में जब कह साली पड़ गई तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मौजूद है मस्जिद नबी के अहाते में। उमर बिन खत्ताब ने क्या किया, नमाज़ इस्तिस्का का ऐलान किया, और ऐलान करने के बाद जब सब लोग जमा हो गए तो उमर बिन खत्ताब ने कहा, अल्लाहुम्मा इन्ना कुन्ना नतुसु इलैका बिनबीका, ऐ अल्लाह हम तेरे नबी के जरिए तुझसे दुआ तलब करते थे, तेरे नबी के जरिए तुझसे दुआ तलब करते थे, लेकिन तेरे नबी के वफात के बाद हम तेरे नबी के चाचा अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब के जरिए दुआ करते हैं, फसकना हम पर बारिश बरसा। क्या अगर नबी से मांगना जायज होता तो नबी के कब्र के पास जाकर मांग नहीं सकते थे, बराह रास्त नबी से नहीं सवाल कर सकते थे, क्यों अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब को नमाज जनाजा पढ़ाने के लिए मुकदम किया गया, उन्हें कहा गया कि आप अल्लाह से दुआ करें। मोहतरम सामीन, मुझे याद आ रहा है शाह फैसल शहीद रहमतुल्लाह अलैह का वो जुमला कि अगर मज़ारात ये मुकद्दस मकामात होते, मज़ारात ये इज्जत की जगह होती, ताज़ीम की जगह होती, मज़ारात ये नफा नुकसान के मालिक होते तो हमारे पास सबसे आला तरीन मज़ार है, सबसे बेहतरीन मज़ार नबी करीम अलैहिस्सलाम का है,
हम उनको सोने से सजा देते, पूरी जरूरियात उन्हीं से तलब करते, लेकिन ये शिर्क के अलावा कुछ भी नहीं। ये शिर्क के अलावा और कुछ भी नहीं। मोहतरम सामीन, जो लोग ये अकीदा रखते हैं कि ये मुर्दे सुनते हैं, ये मुर्दे सुनते हैं, आप उनके सामने सूरह कहफ के वाकयात बयान कीजिए, असहाबे कहफ के वाकयात बयान कीजिए, देखिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इन्नहुम फितयतुना आमनु बिरब्बिहिम वसदनाहुम हुदा वरबतना अला कुलूबिहिम इज कामू फकालू रब्बुना रब्बुस समावाति वल अर्द लन नदुअ मिन दूनिही इलाहा लक़द कुलना इज़न शतता। चंद नौजवान थे, उस दौर का बादशाह था, उस दौर का बादशाह था दकियानूस। चंद नौजवान थे, उन नौजवानों से पूरी कौम शिर्क में मुबतला थी, पूरी कौम ज़लालत में मुबतला थी, गुमराही में मुबतला थी, और ये बादशाह चाहता था कि सबके सब मेरी इबादत करें। चंद नौजवान थे, इन्नहुम फितयतुन आमनु बिरब्बिहिम, अल्लाह रब्बुल आलमीन पर ईमान ले आए, वज़िदनाहुम हुदा, ईमान लाने के बाद हमने उनकी हिदायत में इजाफा कर दिया, इन्नहुम फितयतुन आमनु बिरब्बिहिम वज़िदनाहुम हुदा, और हमने उनकी हिदायत में इजाफा कर दिया, हमने इनके दिलों को मजबूत कर दिया, और इन्होंने सराहतन का हमारा रब अल्लाह है, रब्बुना रब्बुस समावात वल अर्द, हमारा रब आसमान और जमीन का रब रब है, लन नदउ मिन दूनिही इलाहा लक़द कुलना इज़न शतता, हम उसके अलावा किसी और को नहीं पुकारेंगे, अगर हम ऐसा करते हैं तो हम ज़ालिमीन में से हो जाएंगे, गुमराह लोगों में से हो जाएंगे। जब उन्होंने इस चीज का ऐलान कर दिया तो बादशाह वक्त ने चाहा कि इन सबको कैद करके जेल की कोठरियों में डाल दिया जाए, जेल की कोठरियों में डाल दिया जाए। ये नौजवान, चंद नौजवान थे, कुराने मजीद ने इनकी तादाद भी बयान की है, कहीं सात का तस्करा है, और साथ में इनके कुत्ता भी था। ये सूरह कहफ का जब आप मुताला करेंगे, इसकी तफसीर पढ़ेंगे, तो बहुत ही बेहतरीन वाकया है, इबरत का वाकया है, आपको मुताला करना चाहिए कि ये नौजवान, ये नौजवान अल्लाह रब्बुल आलमीन के कलमे की बुलंदी की खातिर अपने घर बार को छोड़कर एक गार में जाकर पढ़ा लेते हैं। वला भी सूफी काफिम सला समियत सिनी नमजदादू तिसा, 309 साल तक उस गार में उन्होंने पनाह ले ली, बादशाह वक्त के डर से, खौफ से एक गार में पनाह ले लेते हैं, और 309 साल तक उस गार में रहते हैं। क्या होता है, रब्बुल आलमीन ने इन पर नींद तारी कर दी, रब्बुल आलमीन ने इन्हें सुला दिया, और रब्बुल आलमीन ने फरमाया नुकल्लिबुहुम ज़ातल यमीन व ज़ातल शिमाल, हमने इन्हें एक ही कैफियत में नहीं रखा, वो नुकल्लिबुहुम ज़ातल यमीन व ज़ातल शिमाल, दाएं बाएं उलटते पलटते रहे, वकल्बुहुम बासितुन ज़िराही बिलवसीद, जो इनके साथ कुत्ता था वो कुत्ता गार की चौखट पर अपने पैर को फैलाए हुए सो रहा था, जब कोई इंसान देखता तो खौफ और दहशत के मारे भाग खड़ा होता, ये कैफियत होती है। وَقَلْبُهُمْ بَاسِطٌ ذِرَاعَيْهِ بِرَصِيدٍ لَوِ اطَّلَعْتَ عَلَيْهِمْ لَوَلَّيْتَ مِنْهُمْ فِرَارًا وَلَمُلِئْتَ مِنْهُمْ رُعْبًا وَكَذَلِكَ بَعَثْنَاهُمْ لِيَتَسَاءَلُوا بَيْنَهُمْ قَالَ قَائِلٌ مِنْهُمْ كَمْ لَبِثْتُمْ، رب العالمین نے ان پر موت نہیں تاری کی، انہیں موت سے دو چار نہیں کیا، رب العالمین نے انہیں سلا دیا، سورج ان پر پڑتا تو رب العالمین انہیں الٹ پڑ دیتا، سورج کی تپش انہیں زیادہ محسوس نہ ہو۔ कुरान मजीद के अंदर पूरा तस्करा है कि किस तरह रब्बुल आलमीन ने सुलाया, रब्बुल आलमीन ने किस तरह उनकी हिफाजत फरमाई, पूरा तस्करा मौजूद है। वनुकल्लिबुहुम ज़ातल यमीन व ज़ातल शिमाल वकल्बुहुम बासितुन ज़िराही बिलवसीद लव इत्तला'त अलैहिम लवल्लैता मिन्हुम फिरारा वलमुलिता मिन्हुम रुबा वकज़ालिका अबअसनाहुम लितसाअलू बैनहुम क़ाल क़ाइलुन मिन्हुम कम लबिस्तुम क़ालू लबिस्ना यौमन अव बअद यौम। देखिए कुरान तो कहता है 309 साल तक ठहरे रहे, 300 से ज्यादा साल तक, मुफस्सिरीन जो लिखते हैं 309 साल कि 309 साल तक ठहरे रहे, जब वो बेदार होते हैं रब्बुल आलमीन उन्हें जगाता है, वला भी सूफी काफिम सला समियत सिनी नमजदादूतिसा कुल अल्लाहु आलम मा लबिसु, जब बेदार होते हैं जागते हैं तो आपस में सवाल करते हैं कम लबिस तुम, तुम्हारा मुद्दत कयाम कितना था, कितनी देर तक ठहरे रहे। उन्हीं में से एक इंसान कहता है, साथियों में से एक कहता है कालू लबिसना यौमन व बाद यौम, हम शायद एक दिन या दिन का एक मामूली हिस्सा ठहरे थे। देखिए कुरान मजीद कहता है 309 साल, 300 साल से ऊपर ठहरे रहे और उन्हें भी इल्म नहीं। ये औलियाउल्लाह हैं, देखिए ये औलियाउल्लाह हकीकी मानों में कि इन्होंने अपने दीन के हिफाजत के खातिर, अपने ईमान के तहफ्फुज़ की खातिर, कलमे ला इलाहा इल्लल्लाह की बुलंदी की खातिर घर से भागे, बच्चों से भागे, माँ बाप को छोड़ा, वतन को छोड़ा, एक गार में जाकर पनाह ली, रब्बुल आलमीन ने उन पर नींद तारी कर दिया, और जब वो बेदार होते हैं तो उन्हें भी अपने मुद्दत कयाम का इल्म नहीं।
सोने वाले को अपनी मुद्दत कयाम का इल्म नहीं, तो जो मर चुके हैं उन्हें कहां इल्म होगा। जो मर चुके हैं, जो ना हमारी पुकार सुन सकते हैं, हमारी आवाज नहीं सुन सकते, वो कहां किसी को नफा और नुकसान पहुंचा सकते हैं। قالوا لبسنا يوما او بعض يوم قالوا ربكم عالم بما لبستم। उन लोगों में से किसी ने कहा ربكم عالم, तुम्हारा रब ही बेहतर जानता है तुम्हारा قیام कितने दिनों तक था। अब एक इंसान को भेजते हैं कि भूख का एहसास हो रहा है, जाओ हमारे लिए खाना लेकर आओ। فبعثوا احدكم بورقكم هذه الى المدينه, वही सिक्का जो 300 साल 309 साल पहले राइज था, वो सिक्का लेकर जाता है। فبعثوا احدكم بورقكم هذه الى المدينه فلينظر ايها ازكى طعاما, देखिए ये ईमान वाले होते हैं, ये तकवा वाले होते हैं। 309 साल बाद जब बेदार होते हैं, भूख का एहसास होता है, तो क्या कहते हैं, فلينظر ايها ازكى طعاما, जाए जो शख्स लाने के लिए, वो देखे ايها ازكى طعاما, पाकीजा रिस्क कौन सा है, पाकीजा रिस्क लेकर आए, बेहतरीन खाना लेकर आए। हराम खाना लेकर ना आए, लेकिन आज क्या है, हमारी कैफियत क्या है, आज हमारी कैफियत यह है कि हम कलमे का एतराज तो करते हैं, लेकिन कलमे के एतराज के साथ उसके जो तकाजे हैं, उन तकाजों को फरामोश कर चुके हैं। क्या ये रिस्क की बाबत जो अल्लाह रब्बुल आलमीन और नबी करीम अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाया, इस्लाम ने किसी भी हालत में, किसी भी कैफियत में तिजारत से आपको मना नहीं किया। कुरान मजीद की आयत पढ़िए, या अय्युहल लदीना आमनु इदा नूदिय लिस्सलाति मिन यौमिल जुमअति फसअऊ इला ज़िक्रिल्लाह, जब जुमा की अज़ान हो जाए, फसअऊ इला ज़िक्रिल्लाह, रब्बुल आलमीन के ज़िक्र के लिए, रब्बुल आलमीन की इबादत के लिए दौड़ पड़ो। फ़इदा क़ुदियतिस सलात फ़ंतशिरु फिल अर्द वब्तगू मिन फ़ज़लिल्लाह, जब नमाज खत्म हो जाए, फ़ंतशिरु फिल अर्द, रूए ज़मीन में फैल जाओ, फ़ंतशिरु फिल अर्द वब्तगू मिन फ़ज़लिल्लाह, अल्लाह रब्बुल आलमीन के रिज़्क़ को तलाश करो। लेकिन वहीं भी फरमाया الحلال بين والحرام بين, حلال واضح حرام واضح ہے, حلال اور حرام کی تمیز کرتے رہو۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ حدیث ہے جس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام بیان فرماتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے حکم دیا, یا ایو الذین, یا ایو رسول کلوا من طیبات ما رزقناکم, یا ایو رسول کلوا من طیبات ما رزقناکم, کہ اے ایمان والو پاکیزہ روزی کھاؤ۔ تو اسی میں ذکر کیا کہ ایک آدمی ہے جو یطیر السفر, طویل ترین سفر کرتا ہے, اشعث اکبر یمد یدیہ الی السماء, جس کے بال پراگندہ ہے, کپڑے غبارہ آلود ہیں, اپنے ہاتھوں کو رب العالمین کے سامنے اٹھاتا ہے, فریاد کرتا ہے, ومطعمہ حرام ومشربہ حرام وملبسہ حرام, اس کی کیفیت کیا ہے؟ یعنی ایک انسان جو تکلیفوں میں مبتلا ہے, پریشانیوں میں مبتلا ہے, سفر کی تکالیف ہیں, سب کچھ ہے, وہ رب العالمین کے سامنے اپنے ہاتھوں کو اٹھاتا ہے, لیکن کیفیت کیا ہے؟ اس کا کھانا حرام ہے, اس کا کھانا حرام ہے, اس کا رزق حرام کا ہے, اس کا لباس حرام کا ہے, اس کا پہننا حرام کا ہے, فانا یستجاب لذلک, اس کی دعائیں کہاں سے قبول ہوں گی, اس کی دعائیں کہاں سے قبول ہوں گی۔ آج جو لوگوں کو شکوا ہے, لوگوں کو شکایتیں ہیں رب العالمین سے کہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی, وجوہات اس کے پیچھے کیا ہے؟ آپ خود اپنے اعمال کو سمجھیے, آپ اپنے اعمال کا محاسبہ کریں, اپنی زندگی کا محاسبہ کریں, اپنے رزق کے طریقوں کو دیکھیں کہ ہمارا یہ رزق کہاں سے آ رہا ہے, کن ذرائع سے آ رہا ہے۔ اور یہ بات جان لیجئے کہ قیامت کے دن رب العالمین کے سامنے آپ کو جواب دہ ہونا پڑے گا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ حدیث جسے غالب امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی سنن کے اندر اس حدیث کو درج کیا ہے, کیا فرمایا؟ قیامت کے دن لا تزول قدم ابن آدم یوم القیامت من عند ربی حتی یصلى اربعین, وفی روایت خمس, کہ انسان کے دونوں پیر قیامت کے دن اس کے رب کے سامنے سے اس وقت نہیں ہٹیں گے جب تک وہ پانچ چیزوں کی بابت جواب نہ دے دے, ان عمری فی ما افنا, ان عمری فی ما افنا, وان مالی وان مالی من این اکتسبو فی ما انفقہو, انسان کی مال کی بابت سوال کیا جائے گا, مال کی بابت سوال کیا جائے گا کہ انسان جو کما رہا ہے کہاں سے کما رہا ہے, یہ انسان جو دولت کما رہا ہے, جس دولت کے حصول میں
हैं, दुनिया के अंदर इस कदर मगन हो गया है कि रब्बुल आलमीन की इबादत का उसे ख्याल नहीं, औलाद का ख्याल नहीं, बच्चों का ख्याल नहीं, घर वालों का ख्याल नहीं, सिर्फ और सिर्फ पैसे का हुसूल, पैसे की तरफ, पैसे की चाह। अलहकुम तकासुर, तुमको कसरत ने मालो दौलत की हिर्स ने गाफिल कर दिया है, हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, यहां तक कि तुम कब्रों के अंदर जा पहुंचो। तो क़यामत के दिन रब्बुल आलमीन के सामने से तुम्हारे पैर उस वक्त तक नहीं टलेंगे जब तक तुम इन चीजों की बाबत जवाब ना दे दो। अन माल ही बिनाइन तसव्वुफ फी मा अनफ़क़ू, ये दौलत तुमने कहां से कमाई, किन ज़राए से कमाई, जिस दौलत की बाबत तुम कहते हो मैं करोड़पति हूं, मैं अरबपति हूं, मैं खरबपति हूं, जिस दौलत की बाबत नबी करीम अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाया, यकूलुल अब्दु माली माली, यकूलुल अब्दु माली माली, इंसान दुनिया के अंदर चिल्लाता है, कहता है मैं करोड़पति हूं, अरबपति हूं, खरबपति हूं, उसकी दौलत किस काम की, उसकी दौलत किस काम की, माँ कला फाफना, खाया खत्म कर दिया, माँ लबी सफाबला, पहना बोसीदा कर दिया, वमा आता फाखना, और जो दिया अल्लाह के रास्ते में वही जखीरा कर दिया, बाकी जो छोड़ कर जा रहा है उसके किस काम में आने वाला। तो मोहतरम सामीन, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें ये जो जर्री मौका इनायत किया है, हमें जो इस्लाम की दौलत से नवाजा है, तौहीद की दौलत से नवाजा है, इस्लाम सिर्फ इबादतों का नाम नहीं, इस्लाम सिर्फ इबादतों का नाम नहीं, इस्लाम पूरी जिंदगी को मुहित है, पूरे हमारे जिंदगी के हर एक जुज को मुहित है, चाहे हम कारोबार में मगन हो, चाहे बीवी बच्चों में मगन हो, चाहे जिंदगी के जिस भी शोबे से ताल्लुक रखते हो, हमारा उसलूब, हमारा तर्ज ज़िस्त, हमारी जिंदगी सिर्फ और सिर्फ इस्लाम के साचे में ढलनी चाहिए। मोहतरम सामीन, इंशाल्लाह मौका मिला तो फिर इस हदीस पर मुकम्मल गुफ्तगू की जाएगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें तौफीक दे, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें तौफीक दे कि हम हक बात बोल सकें, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें तौफीक दे कि हम किताब व सुन्नत की रोशनी में इस्लाम को समझ सकें, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें तौफीक दे कि हम मनहज सलफ सालहीन की रोशनी में इस्लाम के पैगाम को आम कर सकें, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें तशद्दुद और तकफीर जैसे बुनियादी खुराफात से हमें महफूज रख सके, अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें हक बात बोलने की तौफीक अता फरमा। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।